शहद खाना हर किसी को पसंद होता है। शायद यह जानकर आपको हैरानी होगी कि 1 किलो शहद तैयार करने के लिए मधुमक्खी को लगभग 40 लाख फूलों का रस चूसना पड़ता है। इस धरती पर मधुमक्खी ही ऐसा कीट है जिसका बनाया गया भोजन हम खाते हैं। इस वीडियो में हम आपको शहद खाने के फायदों के बारे में बताने वाले हैं जो आपके लिए काफी उपयोगी हो सकते हैं। अगर आप सर्दी और जुकाम जैसे इन्फेक्शन से परेशान हैं, तो आपको शहद के साथ नीम और काली मिर्च का सेवन करना चाहिए, जो आपको काफी राहत पहुंचा सकती है। अगर आप सर्दी के मौसम में भी फिट रहना चाहते हैं तो शहद एक बेहतरीन उपाय है, जो आपके इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है, जिससे आप बीमार कम पड़ते हैं। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करना ना भूले।